आहोय गाड़ी का विंटर्स हैं, उसमें हम मम्मी पापा के पास आ जाए और अपनी कैरावान को भी थोड़ा सा प्यार से संभाल ले। तो जो छोटा मोटा काम होता है ना, अरे कुछ टूट गया या कुछ खराब हो गया या कुछ चेंजेस करने हैं या कुछ रिपेयर करना है, तो ये सारे काम ना हम इस ड्यूरेशन में करते हैं जब हम घर वापस आते हैं। तो मैं जरा चल के देखूं कैरावान की हालत कैसी। ये देखिए सब बिखरा पड़ा है, पूरा डिजास्टर हुआ पड़ा है यहाँ पे। तो ओ मैन, मुझे तो अभी से लेजीनेस हो रही है इसको सफाई करने में। मेरा प्यारा घर है, मेरी अपनी गाड़ी का आसा है, अब मैं उसको गंदा तो छोड़ूंगी नहीं बिल्कुल भी। सो लेट्स गेट ऑन टू द वर्क। लाइक जरूर कर दीजिएगा एंड प्लीज डोंट फॉरगेट, आई लव यू ऑल।